आज भी बर्षिब वर्षा राज्य रे केतक अंचल वर्षा हेबार संभावना रही। गत किछि दिन हेब ट्यूशन समेत अभ्यंतर ओडिशा रे वर्षा लगी रही। आज भी अभ्यंतर ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबार नहीं पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। जदि आपण माने आम चैनल को प्रथम थर पे आसिछंती वीडियोटी को लाइक करी सांग मानकु शेयर मध्य कर दियंतु। दक्षिण ओडिशार आंध्र उपकूल ओडिशा रे लघुचाप दुर्बल होइथिले मध्य लघुचाप सह घूर्णिबलय दक्षिण आभ्यंतर ओडिशा उपकूल रे सक्रिय होई रहिछि। एहा सह मौसुम निम्न चाप रेखा यार स्वभाव अवस्था को फेरिछि। यह प्रभाव में आहरी 2 दिन दक्षिण अमेरिका रे आभ्यंतर ओडिशा प्रबल वर्षा हेबो। यह सह आज वर्षा नहीं 13 जिला को येलो वार्निंग करिछि। बरगढ़, संबलपुर, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, देवजन, अनुगुल, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर एवं जाजपुर प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना करिछि पाणीपाग केन्द्र। 10 तारिख रु पाग परिवर्तन हेबो। 12 रु 13 तारिख मध्य आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग केन्द्र। 12 रु 13 तारिख पर्यंत सक्रिय प्रभाव में मध्यम धरणर हालुका वर्षा हेबो।